हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा करता हूँ आप अच्छे ही होंगे। आज हम लोग जा रहे हैं जेसीबी का जो है हब जो है खोलने। हब इसकी जो है बेयरिंग टूट गई है, सीज हो गई हैं, तो जो है इसका जो है आज इसमें बेयरिंग डालेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहले इसका टायर खोलेंगे। टायर खोलने के बाद इसमें एलंकी से उसकी प्लेट खोलेंगे सामने की। देखिए जैसे कि ये मैकेनिक साहब हैं, अभी खोलेंगे। ले आया हूँ सब कुंदन। ये सामने जो दिख रहे हैं 7 बोल्ट इसमें लगे हुए हैं, एलंकी बोल्ट हैं। ये देखिए, ये जो यहाँ पे 7 बोल्ट एलंकी के हैं। इसे खोलेंगे और खोलने के बाद फिर दिखाते हैं इसमें क्या हुआ है, बेयरिंग टूटी है या नहीं टूटी है। तो इसे आवाज़ आ रही थी और जो है पहिया ना डगमगा रहा था, डगमगा सा रहा था। तो उसमें देखेंगे अभी क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए, ऐसे जो है इसको खोलना है एलंकी से। 5 नंबर की एलंकी है और ऐसे घुमा घुमा करके खोलेंगे। खोलने के बाद फिर देखते हैं इसके अंदर क्या है, क्या प्रॉब्लम हुआ है, क्या इसका टूटा हुआ है, क्या अच्छा है। जो टूटा होगा उसमें नया पार्ट्स डालेंगे, जो सही होगा तो वही रहेगा, पुराना ही। देखिए ये देखिए, इसकी प्लेट निकाल दी है। अब इसकी ग्रीस जो है ऐसे हाथ से साफ़ करेंगे, क्योंकि ग्रीस पूरा भरा होता है हब में, तो ग्रीस साफ़ करेंगे। ग्रीस साफ़ करने के बाद इसका चीरा पिन होगा तो चीरा पिन निकालेंगे, नहीं तो इसका लॉक हटाएंगे। और फिर इसमें किसी में 36 नंबर, किसी में 41 नंबर का चकनट होता है और इसमें 46 नंबर का चकनट लगा हुआ है। तो गोटी और टामी की मदद से इसे खोलेंगे। तो हमारे पास 46 की गोटी तो है नहीं, तो हम लोग इसको छेनी हथौड़ी से चोंट दे करके जो है खोलेंगे। ये देखिए, ऐसे चोंट दे करके, जैसे आपके पास गोटी या पाना कुछ भी नहीं है तो ऐसे छेनी से या कोई लंबा बोल्ट लेके ऐसे हथौड़ी की मदद से चोंट दे करके इसे खोलना है। फिर खोलने के बाद देखते हैं इसमें क्या टूटा हुआ है। फाइनली ये चकनट खुल चुका है। अब इसका हब निकालेंगे। ये देखिए, ओ तेरे की भाई, इसकी बेयरिंग तो पूरी टूट गई है। देखिए बेयरिंग पूरी निकल गई है। ये देखिए इसकी सील है, सील भी इसकी फट गई है। ये देखिए सील फट गई है और बेयरिंग की वो देखिए कॉलर, इसमें छर्रे वगैरह छर्रे देखो पड़े हैं। ये देखिए, ये देखिए बेयरिंग मतलब सीज होके जो है टूट गई है। ये छोटी बेयरिंग है और एक बड़ी बेयरिंग है। छोटी बेयरिंग तो फ़िलहाल सही है, बड़ी बेयरिंग जो है इसकी टूट गई है। तो अभी देखते हैं इसकी कॉलर कैसे निकलेगी, क्योंकि नई बेयरिंग डालने के लिए सबसे पहले इसमें कॉलर चेंज करनी पड़ेगी, तभी नया बेयरिंग हम डालेंगे। क्योंकि कॉलर में भी स्क्रैच आ गया होगा। नई बेयरिंग अगर हम डाल देंगे तो फिर कॉलर स्क्रैच होगा तो बेयरिंग हमारी ख़राब हो सकती है। देखिए इसकी ग्रीस निकाल रहे हैं और कपड़े से इसको सफ़ा करना है। डीजल से धुलाई करेंगे इसकी। डीजल से धुलाई करने के बाद फिर इसकी देखते हैं कॉलर कैसे निकलेगी। अच्छी तरह से सफ़ा कर लीजिए ग्रीस व्रीस, क्योंकि इसमें टामी लगा के हम लोग या कोई लंबा रॉड लगा के ठोकते हैं हैमर से, तो वो फिसले उसले ना, इस वजह से जो है इसको अच्छी तरह से इसका ग्रीस व्रीस निकाल लें। ये जेसीबी है न्यू मॉडल की, BS6 की। तो इसमें जो चकनट BS6 का है वो 46 का है। बाकी जो है BS4 की जितनी जेसीबी होंगी उनमें 41 का या तो 36 का लगा होगा चकनट। ये देखिए हैमरी निकल रही है। देखिए बोल्ट इसमें लंबा लिया है। आप रॉड कोई ले सकते हैं, रॉड भी है, अभी रॉड से भी ठोकेंगे। ये देखिए कॉलर में मार रहे हैं लगा के। ये देखिए, उससे इससे वो मारने से क्या है, कॉलर पे ही मारना है आपको, कॉलर के मुंह पे मारना है ताकि वो नीचे की ओर निकल जाए। कॉलर जो है इसकी छेनी से भी मार सकते हो आप, अगर आपके पास छेनी है। नहीं कोई लंबी रॉड हो तो रॉड और हैमर की मदद से जो है आप निकाल सकते हैं। बड़ा वाला ले ले वो।
ये हाथ में लग गया ना, इसलिए आप कह रहे हैं लंबी चीज़ होनी चाहिए। देखिए लंबा रोड है ये देखिए। अब इससे निकालेंगे ये आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए निकल गया। ऐसे इसमें चोट मारेंगे और निकल जाएगा। ये देखिए फाइनली जो है निकल चुका है और इससे हमने डीजल से धुलाई भी कर ली है। ये देखिए सारा कुछ धुलाई कर लिया है यहाँ से। यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे इसकी कॉलर बैठती है। ये देखिए ये भी हल्का हल्का सा कट गया। जहाँ आपकी जो है सील बैठती वहाँ भी कट गया है। ये है बैरिंग, देख लीजिए बैरिंग है। ये देखिए ये बैरिंग है। बैरिंग को कॉलर, बैरिंग की जो कॉलर है उसे बिठाएंगे पहले। ये देखिए जैसे बिठा रहे हैं हैमर की मदद से। फिर कोई बोल्ट लेके या कोई रॉड लेके जो है इसको आसानी से बराबर मारना है, ताकि ये इस कॉलर जो है आसानी से बैठ जाए सही तरीके से। ये देखिए अब इसमें चोट देंगे। और तरीके भाई क्या जुगाड़ बनाया है यार बोल्ट से ठोकने का। आराम से ठोकना है ताकि उसमें जो है चोट ना लगे, वैसे दाग वाग बन जाए। ये देखिए ठोक गई है। अब दूसरी तरह की छोटी बैरिंग कॉलर ठोकेंगे, छोटी बैरिंग की। ये देखिए ये JSB जो है BF6 की है। ये छोटी कॉलर है। इसको भी वैसे ही ठोकेंगे जैसा भी ठोके थे। बराबर पहले आपको बिठा लेना है, तभी इसकी कॉलर ठोके। जब बराबर टेपर आप ठोकेंगे तो बराबर बैठ नहीं पाएगी। देखिए एक तरफ से ठोक के दूसरी तरफ हाथ लगा लेंगे, ताकि जो है एक तरफ ठोकने से दूसरी तरफ से उचके नहीं। देखिए ऐसे ठोकेंगे, बराबर बिठा देंगे इसको। ये देखिए बड़ी बैरिंग है जिसका नंबर जो है 05700। ये छोटी बैरिंग का नंबर है। और जो बड़ी बैरिंग है इसमें कोई नंबर नहीं दे रखा है। फ़िलहाल मैं आपको नंबर बता रहा हूँ, डिब्बे में लिखा होगा नंबर। डिब्बे में जो है बड़ी बैरिंग का जो नंबर है ये है 04100। ये बड़ी बैरिंग का नंबर है। इसमें कॉलर जो है आसानी से बिठा लेना है और फिर जो है इसमें ये देखिए फिर जो है बैरिंग में ग्रीस भरना है। अच्छे तरीके से ग्रीस भरना है, दाब कर ही भरना। मैं आप लोगों को उतनी देर से यही बता रहा हूँ कि ग्रीस जो भी है ग्रीस को दाब कर भरना है, ताकि जो है ग्रीस आपकी जो बैरिंग है सीज ना हो। ग्रीस की कमी नहीं होनी चाहिए। अच्छी तरीके से इसे भरना है दाब के बैरिंग में। दोनों बैरिंगों में आपको ग्रीस पहले ही भर लेना, जैसे कि ये भर रहे हैं मैकेनिक साहब हमारे कुंदन उस्ताद हैं। जैसे कि ये भर रहे हैं वैसे ये देखिए दूसरी छोटी वाली है, वैसे ही आप लोगों को दाब कैसे भर लेना है। भरने के बाद फिर देखते हैं अब क्या करेंगे। ये देखिए बड़ी बैरिंग को कॉलर में बिठा लेंगे, पहले ही बिठा लेना है आपको। हब में लगाने से पहले, पिन में डालने से पहले ही आपको जो है बैरिंग बिठा लेना है। चाहे तो आप सील बाद में ठोक सकते हैं, मतलब पहले उसमें ठोक दें, या तो ये हब के साथ में ठोक दें। हम लोग तो हब के साथ ठोक रहे हैं, आप लोगों को जैसा सही लगे वैसा करिए। आप लोग चाहे पहले तो पिन में बिठा दें इसको, सील की जहाँ कॉलर बनी है आप वहाँ बिठा सकते हैं पहले, या तो हब के साथ में बिठा सकते हैं। हम लोगों ने पहले ही बिठा लिया है बैरिंग डाल के। और ये देखिए बराबर ऐसे आप रख के इसको ठोक करके बिठा लीजिएगा। ऐसे देखिए बराबर बैठ चुकी है। अब देखते हैं इसको क्या करेंगे। अब इसमें हम ग्रीस भरेंगे अंदर में। ये देखिए जैसे कि अंदर में ग्रीस भर रहे हैं, ऐसे ग्रीस भरना है ताकि सूखी ना चले, क्योंकि बार बार इसमें ग्रीस तो होती नहीं है। इसलिए आप जब भी वायरिंग चेंज करें तो इसमें जो है ग्रीस अच्छी तरीके से भर दें, और भरने के बाद जो है पिन में इसको डालें। फिर देखिए जगनट कहाँ इसका, और जहाँ इसकी कॉलर है बैरिंग की, छोटी बैरिंग की, वहाँ से ग्रीस हटा दें। ग्रीस आपको बैरिंग में लगानी है, ना कि कॉलर में। इसलिए आप कॉलर की जो ग्रीस हटा दें और हब को उठा के जो है उसी पिन में डालना है।
ये देखिए, डालना है आपको, और जहाँ पे सील बैठती है, सील की जहाँ कॉलर है वहाँ उसको बिठा देना अच्छी तरीके से, और आगे जितनी भी ग्रीस निकले उसको निकाल के बाहर रख देना है, क्योंकि अभी इसमें हम बैरिंग डालेंगे। अगर ग्रीस रहेगी तो बैरिंग फिर बराबर नहीं बैठ पाती है, इसलिए जो है हम ग्रीस को निकालेंगे। और ये छोटी बैरिंग है, ये छोटी बैरिंग को डाल देंगे। देखिए, ग्रीस को अच्छी तरीके से भरना है, और ग्रीस को बैरिंग को ऐसे डालना है, हल्का सा आपको उठाना है, हिलाना हल्का हल्का, और बैरिंग को आराम से बिठा देना। आसानी से बैठ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद अगर सीम पड़े तो सीम डालिएगा। इसमें तो खैर कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि नई जेसीबी है अभी, तो सीम इसमें नहीं पड़ी हुई है, तो हम सीम नहीं डालेंगे। अगर चकनट कसने के बाद अगर पकड़ के उसको हिलाते हैं हल्का सा, अगर हल्का फुल्का हिलता है तो उसमें सीम जो है डालनी पड़ती हैं। तो जो है इसमें सेल पड़ रही है, और चकनट जो है बराबर कस रहे हैं। ये देखिए, चकनट जो है 46 का चकनट है, तो हमारे पास गोटी नहीं है, तो हम बोल्ट से कस रहे हैं। ऐसे आपको छेनी से भी मार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। टायर लगाना। हाँ हाँ, खाली उसी में डाल दे। ये देखिए, चकनट कसने के बाद आपको लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद ग्रीस ऊपर से भर के प्लेट फिर से आपको लगा देनी है। ग्रीस इसलिए भरनी है ताकि जो है आपकी जो छोटी वायरिंग है सूखी ना चले। ग्रीस उसमें, क्योंकि अंदर साइड तो आपने ग्रीस भर दिया था, बाहर अब भर देंगे तो बराबर हमेशा ग्रीस जो रहेगी तो ऑयली रहेगी, तो आपकी सीज होने के चांसेस कम रहते हैं। इसलिए फिर एलंकी को हम वैसे ही लगा देंगे जैसे खोला था। ये देखिए, 7 जो एलंकी हैं सब लगा